तो गैस फिर से आप लोग का स्वागत है एक नए वीडियो में। ये मेरे पास देखिए बजाज कंपनी का पल्सर NS 125 और बाइक से फ्रंट से काफी ज्यादा झरझर झरझर का साउंड आ रहा है। उसके बाद बात कर ले तो हमने बाइक को जब टेस्ट ड्राइव लिया तो उस टाइम साउंड मुझे लगा कि डिस्क कैलिपर्स आ रहा है। ये जो नीचे में डिस्क कैलिपर असेंबल लगा है इसको देखिए इस तरह से आगे पीछे करें, काफी ज्यादा आगे पीछे हो रहा है, जबकि इतना इसके अंदर जर्क नहीं होना चाहिए कि डिस्क कैलिपर के अंदर काफी ज्यादा जर्क है। और जैसे गड्ढा में या फिर सड़क पे ड्राइव करता है टूटा फूटा सड़क पे, उस टाइम फ्रंट से झरझर झरझर का साउंड आते रहते हैं। उस टाइम क्लाइंट को लगता था कि व्हील का वायरिंग टूट गया या फिर वोल्डेसर में प्रॉब्लम, लेकिन वोल्डेसर में नहीं प्रॉब्लम, नहीं व्हील का वायरिंग खराब है। बाइक में जो मेन इशू है वो डिस्क कैलिपर में आ गया इशू है, जिसके लेकर काफी ज्यादा झरझर झरझर का प्रॉब्लम आ रहा है। इस प्रॉब्लम को कैसे सॉर्ट आउट करना है, इसका सोल्यूशन क्या है? नॉर्मल इसको रिपेयरिंग करने से काम हो जाएगा या फिर इसको कोई पार्ट चेंज करना पड़ेगा या फिर ये डिस्क कैलिपर असेंबल ही रिप्लेस करना पड़ेगा? डीपली आपको इस वीडियो के अंदर बतलाएंगे, तो आप लोग वीडियो में एंड तक में रहिएगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, डिस्क कैलिपर असेंबल को खोल करके बाहर निकाल लेंगे। चाहे तो आप 12 mm का रिंग स्पिनर यूज कर सकते हैं, फिर 12 नंबर का टी रिंच आप आसानी से डिस्क कैलिपर को ओपन कर सकते हैं। दोनों ही वोल्ट को हम ओपन कर ले और डिस्क कैलिपर ये रहा हमारा, देखिए खुल करके बाहर आ गया। अभी बाइक का डिस्क पैड प्रॉपर से है, डिस्क पैड के लेकर कुछ भी इशू नहीं है ऐसा, जिसके लेकर डिस्क पैड रिप्लेस करना पड़ेगा। ये डिस्क पैड अभी प्रॉपर सही है। अभी इस बाइक में देखिए साउंड जो आ रहा था डिस्क कैलिपर की, जो फ्रंट वाला है ना जहाँ पे बोल्ट टाइट होता है, ये देखिए इस तरह से पहले आ जाता है, जिसके लेकर डिस्क कैलिपर में साउंड आने लगता है। उस टाइम आपको एक बार इस नट को भी एक बार टाइट करके चेक कर ले, बोल्ट ढीला रहेगा तो उस टाइम आपको खटखट का साउंड आएगा। फिलहाल चलिए इसको बाहर निकाल लिए। और देखिए ये रबर जो है ना, रबर किस तरह से फूल गया और कट चुका है। देखिए रबर जो है इसका खराब हो गया है। उसके साथ साथ जिस कैलिपर में ये रबर लगा ये भी रबर खराब हो गया, तो दोनों रबर को अभी हम क्या करें, इसको बाहर निकाले। देखिए यही दोनों रबर है। अगर आपको मार्केट में रबर नहीं मिला है तो उस टाइम इसके अंदर आपको ग्रीस टाइट से डाल करके इसको फिट कर देना है। बट अगर ये रबर का ज्यादा प्राइस नहीं, चाहे आपके पास अपाचे है, पल्सर है, NS है, चाहे TVS का बाइक है, हीरो का, यामाहा का, उनसे कोई, बट सभी बाइक में सेम ही रबर लगता है। एक दो बाइक ऐसा है जिसमें रबर का मॉडल चेंज है। फिलहाल ये बजाज का मेरे पास जेन्युइन पार्ट है और जिसका प्राइस है आपको 109 रुपया। ये इसका पार्ट नंबर हो गया। आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर लिखा है किट मिनी कैलिपर और इसमें आपको फुल असेंबल किट मिलेगा। कैलिपर में जितना भी रबर लगेगा ऑल इन वन रबर है। फिलहाल ये जो 2-3 मोटा वाला रबर देख रहे हैं, ये रबर सबका कोई यूज नहीं, क्योंकि ये डिस्क कैलिपर के अंदर में लगेगा। जब हम पिस्टन को बाहर निकालेंगे उस टाइम इसके अंदर में रबर चेंज होगा, लेकिन ये रबर सबको मुझे कोई भी काम नहीं है। मेन जो मुझे काम है वो सिर्फ और सिर्फ ये 2 रबर का काम है। बहुत बाइक में कैप का रबर टूट जाता है, जहां से हम लोग एयर बोल्ट को कैप है, ये कैप का बोल्ट रबर टूट जाए तो उस टाइम ये रबर असेंबल लीजिएगा, उसके बाद ये फुल रबर आपको मिलेगा। फिलहाल इसमें चलिए 2 ही रबर मुझे चेंज करना है। तो एक ये रबर है, इसको डालना है यहाँ पे, और दूसरा ये रबर है, इस रबर को यहाँ पे सेटिंग करके चलिए फटाफट से इसको सेटिंग कर लेते हैं। सबसे पहले इस रबर को सेटिंग करने के देखिए इसको थोड़ा हम यहाँ पे बेंड कर देंगे। ज्यादा ताम झाम नहीं, बिल्कुल आसानी से आप रबर को चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी घबराने की जरूरत नहीं। रबर अब फिट कैसे होगा, तो आप आसानी से इस रबर को सेटिंग कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तब तक यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। ये देखिए परफेक्ट एक रबर हमारा सेटिंग हो गया। अब ये जो दूसरा रबर है, दूसरे वाले रबर को भी आसानी से सेटिंग करेंगे। एक तरफ से देखिए दूसरे रबर में कॉलर बना हुआ है और गड्ढा है, इसको रखना है आपको ये मास्टर सिलेंडर के अंदर वाले भाग में जाके। यहाँ पे जो गैप बना है इस गैप में प्रॉपर ये रबर फिट हो जाएगा। उसके बाद ही डिस्क कैलिपर से झरझराहट का साउंड है देखिए, और ये रबर हमारा परफेक्ट सेटिंग भी हो गया। अब हम क्या करेंगे, दोनों हॉल में थोड़ा थोड़ा ग्रीस डालेंगे ताकि प्रॉपर एक ल्यूब होते रहे। आप कोई भी ग्रीस का यूज कर सकते हैं। फिलहाल देखिए इसके अंदर में भी एक ग्रीस डाला है, जो पैकेट बिल्कुल छोटा सा पैकेट में ग्रीस डाल रखा है कंपनी। इस यही ग्रीस को हम थोड़ा यूज कर लेते हैं। इसके अंदर थोड़ा हम ग्रीस डाल दिए कुछ इस तरह से। अब उसके बाद ये जो दोनों पॉइंट है, दोनों पॉइंट पे भी थोड़ा आपको ग्रीस का लेप कर लेना है। ये भी जाम रहेगा तो भी आपके बाइक में डिस्क प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है। ये सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा बाइक रिपेयर या सर्विस करवाते टाइम। अगर आप लोग हमारे वर्कशॉप पे आना चाहते हैं बाइक सर्विस या रिपेयरिंग के लिए तो आ सकते हैं, बट अपॉइंटमेंट लेकर के हमारे वर्कशॉप पे आ जाएगा। हमारा वर्कशॉप है बिहार के मधुबनी जिला में खजौली प्रखंड, बिल्कुल छोटे से गाँव में हमारा वर्कशॉप है। सेटिंग कर लेते हैं प्रॉपर, इसको सेटिंग कर ले। बाकी आप जिस तरह से ओपन किया उसी तरह से डिस्क पैड वगैरह को सेटिंग करके बाइक में डिस्क को फिट कर देना है। झरझराने का डिस्क से बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा। और एक चीज बतला रहे, नीचे में देख रहे पत्ती सब लगा है, एक यहाँ पे भी पत्ती लगा। ये पत्ती सब अगर खराब रहेगा, पत्ती टूट जाएगा, पत्ती नहीं रहेगा
तो भी डिस्क कैलिपर से झर झर का साउंड आएगा। ये चीज अब आपको ध्यान रखना है डिस्क ओपन करते हैं तो। फिर देखिए डिस्क को हम प्रॉपर टाइट करते हैं। अब इसको कितना भी आगे पीछे कर देखिए प्रॉपर जर्क नहीं कर, बिल्कुल थोड़ा जर्क है, थोड़ा प्ले नहीं रहेगा फिर भाई डिस्क वर्क नहीं करेगा। अब देखिए डिस्क के अंदर बिल्कुल थोड़ा प्ले है। पहले क्या था खट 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 का काफी ज्यादा इस तरह से आगे पीछे भी करते हैं जिससे खट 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 का साउंड आ रहा था। अगर ऐसा प्रॉब्लम आप लोग को बाइक मारे एक बार आप डिस्क कैलिपर का रबर को जरूर रिप्लेस कीजिए। नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। वैसे हमने पल्सर NS 125 बाइक पे काफी अधिक वीडियो बना रखे हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा या हमारे यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट फैमिली पे एक प्ले लिस्ट है, आप जाकर वीडियो देख सकते हैं। बाइक को कैसे सर्विस करना है, कैसे सर्विस लाइट ऑफ करना है, कौन सा इंजन ऑयल बेस्ट रहेगा, हेडलाइट को कैसे ऑफ करना है, बहुत सारा ऐसे वीडियो जो NS बाइक पे हमने डाल रखे हैं हम अपने यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट फैमिली पे।